In the earlier videos, we have seen four types of number system, that is decimal number system, binary number system, hexadecimal number system and octal number system. In this video, we will learn how to convert one number system into another number system. यहाँ पे हम लोग एक नंबर सिस्टम से दूसरे नंबर सिस्टम में कैसे हम लोग कन्वर्ट करेंगे उसको एक एक करके देखेंगे। सबसे पहले हम लोग कन्वर्शन के रूल्स को और मैथड्स से फेमिलियर होंगे एंड देन उससे रिलेटेड दो प्रॉब्लम्स हम लोग सॉल्व करेंगे। सो फर्स्ट कन्वर्शन इज डेसिमल टू बाइनरी। इन दिस मैथड विच इज यूज टू कन्वर्शन ऑफ डेसिमल इंटू बाइनरी इज ऑफ्टन कॉल्ड रिमाइंडर मैथड। In this method involves following steps. Number one, the decimal number is divided by 2, that is the base of the binary number. 2 se hum log divide karenge. Remainder is noted down separately as the rightmost digit of the binary equivalent. Isko hum log remainder ko rightmost past mein likhenge. The process continuously repeated until the quotient is 0. Jab tak quotient hamara jo hai 0 na ho jaye, tab tak ye process continue hote rahega. Finally, when no more division can occur, जब कोई division occur ना हो last में, remainders are written from reverse order, that is bottom से top की ओर हम लोग लिखेंगे, नीचे से ऊपर की ओर लिखेंगे। So first problem is find the binary equivalent of 36. 36 is a binary decimal number. We have to convert it into decimal number. Sorry, binary number. So 36 is divided by 2. So quotient is 18. Remainder is 0. Then 18 is divided by 2, quotient is 9, remainder 0. अगर completely divide हो जाएगा तो यह हमारा remainder 0 हो जाएगा और अगर remainder रह गया तो remainder को हम लोग यहाँ लिखेंगे। Then 9 is divided by 2, 9 fours are 8, remainder is 1, so remainder 1 is written here. 2 divided by 4 is equal to 2, remainder 0. 2 divided by 2, that is 1, remainder 0 is 2. 1 को हम लोग यहाँ लिख लेते हैं। बॉटम से टॉप की ओर लिखना है। बॉटम डिजिट को हम लोग कहते हैं एमएसबी, दैट इज मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट, एंड अपर मोस्ट डिजिट को जीरो को हम लोग कहते हैं एलएसबी, दैट इज लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट। सो टेकिंग रिमाइंडर इन द रिवर्स ऑर्डर, मतलब 1 to 0 की ओर हम लोग लिखेंगे इसको। so, ये हो जाएगा 100100, ये हो गया इसका बाइनरी इक्विवेलेंट। नेक्स्ट नंबर इज 671, इसको हम लोग को चेंज करना है बाइनरी में। सो 671 इज डिवाइडेड बाय 2, क्वोशेंट इज 335, रिमाइंडर इज 1, देन 335 इज डिवाइडेड बाय 2, 167 क्वोशेंट, रिमाइंडर इज 1, एंड दिस प्रोसेस कंटिन्यूज अंटिल देयर इज नो डिवीजन कैन ऑकर। सो फ्रॉम 1 टू 1 वी हैव द आंसर इज 10100111। सो ये हमारा आंसर हो गया taking remainder in the reverse order, 101001111. Now next conversion is conversion of decimal fraction to binary fraction. Decimal fraction से binary fraction में कैसे हम लोग change करेंगे? The method which is used for the conversion of decimal fraction is similar to the previous technique, except that instead of division we will use the mathematical process of multiplication. यहाँ पे हम लोग multiply करेंगे, divide नहीं करेंगे। This method involves following step. Decimal fraction is multiplied by 2. If the whole number is generated, then place 1, एक लिखेंगे in that position. If not, then 0 is placed. Whole number is removed and step 1 and step 2 are continue with the fraction value until it becomes 0. होल नंबर को हम लोग रिमूव कर लेंगे और फ्रैक्शन वैल्यू को लिखेंगे और स्टेप 1 और स्टेप 2 को फिर से रिपीट करेंगे। फाइनली व्हेन नो मोर मल्टीप्लिकेशन कैन ऑकर, रिमाइंडर्स आर रिटन इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन। यहाँ पे ध्यान रखना है ऊपर से नीचे क्यों लिखना है। सो एग्जाम्पल देखते हैं हम लोग। डिटरमाइन 0.375, इट इज द डेसिमल फ्रैक्शन, यू हैव टू कन्वर्ट इट इन टू द बाइनरी फ्रैक्शन। सो 0.375 इज मल्टीप्लाइड बाई 2, we got 0750. As there is no one whole number, so 0 is placed. 0.75 into 2, whole number 1, so 1 whole number goes here. मतलब अगर whole number आया तो 1 को यहाँ लिखेंगे.
अब ये वन को यहाँ रिमूव कर देंगे और फ्रैक्शनल पार्ट को फिर से हम लोग लिखेंगे, फ्रैक्शनल पार्ट हमारा यहाँ फिर आ गया, तो फ्रैक्शनल पार्ट हो गया 0.500, इसको 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो गया 1.000। इसके बाद अगर 1 को हम लोग यहाँ पर लिख लिए, 1 के वैल्यू को यहाँ लिख लिए, अब ये फ्रैक्शंस का हमारा कोई मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल नहीं है, सो टेकिंग रिमाइंडर इन डाउनवर्ड डायरेक्शन दैट इज ऊपर से नीचे की ओर, दैट इज हमारा वैल्यू हो जाएगा, पॉइंट है क्योंकि इस पहले में, इसलिए हो जाएगा 0.011। तो ये हो गया बाइनरी इक्विवेलेंट ऑफ डेसिमल फ्रैक्शन 0.375। नेक्स्ट नंबर देखें 0.29, 0.29 इज मल्टीप्लाइड बाई 2, 0.58, सो नो होल नंबर, सो 0, 0.158 इज मल्टीप्लाइड बाई 2, 1.16, सो होल नंबर 1, सो दिस वन नंबर इज रिटन हियर। नाउ फ्रैक्शनल पार्ट इज रिटन हियर, सो दैट इज 0.16, 0.16 इज मल्टीप्लाइड बाई 2, 0.32, नो होल नंबर, सो 0, 0.32 इंटू 2, 0.64, नो होल नंबर, 0, 0.64 इंटू 2, 1.28, 1 इज रिटन हियर, नाउ अगेन 0.28 is written here, 0.28 into 2, 0.56, 0, 0.56 into 2, 1.12, 1, 0.12 into 2, 0.24. This process continues to infinity. यहाँ पे हमारा कोई value finally होगा नहीं, हम जितने values तक हम लोग find कर सके, इसका answer हो जाएगा ऊपर से नीचे की ओर, यहाँ point है, तो वो 0100100010, इस तरह से हम लिख सकते हैं। आप और भी हम लोग टर्म्स लिख सकते हैं लेकिन इसका कोई कंटिन्यूटी नहीं होगा, वी एट नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर है, तो इसका आंसर हो गया 1.0.01001010। नेक्स्ट कन्वर्शन ऑफ डेसिमल टू बाइनरी में हम लोग का एक टर्म्स हमको कुछ याद रखना होगा, since the binary number is very often used in the computer system, the conversion of decimal to binary is imperative. However, there are certain problems in the conversion. These problems are, इसमें हम लोग कुछ problems हमारे होते हैं, क्या क्या problems हैं? Binary takes a large number of digits to represent the numerical value, so it very cumbersome to write down. कभी कभी ये हमारे लिए काफी difficult हो जाता है क्योंकि बड़े numbers के लिए लोगों के काफी number of digits 1010 लिखना पड़ेगा. It is very difficult in the representing the fractional value, it cannot represent these value accurately and needs many digits to even comes close to the value approximation. Fraction values ke liye approximate value ko find karne ke liye bhi hamare yahan pe kafi values likhne mein hame difficulty yahan pe hoti hai. Now third conversion is conversion of binary to decimal, just reverse. In this conversion, in the binary to decimal conversion, each digit of the binary number is multiplied by its weighted position and each of the weighted value is added together to get the decimal number. Kaise dekhte? So we have to convert the decimal equivalent of this binary number, that is 11010. So 1100. Yahan se hum log ka 2 ke complement ko 2 ke वैल्यूज को हम लोग लिखेंगे, तो ये हमेशा याद रखना है कि ये जो वैल्यू होता है वहां से और यहाँ से स्टार्ट हम लोग करते हैं. सो ये यहाँ से हम लोग स्टार्ट करेंगे तो यहाँ से हमेशा 2 का पावर जो होता है वो 0 होता है और इसके बाद हम लोग 2 के इंक्रीजिंग ऑर्डर में हम लोग आगे बढ़ना है. सो 0 इंटू 2 टू द पावर 0, 1 इंटू 2 टू द पावर 1, 0 इंटू 2 टू द पावर 2, 1 इंटू 2 टू द पावर क्यू, 1 इंटू 2 टू द पावर 4. So 2 to the power 4 is equal to 16, 2 to the power 3 is equal to 8, 2 to the power 2 is equal to 4 into 0 is equal to 0, 2 to the power 1 is equal to 2 into 1 is equal to 0, 2 to the power 0 is equal to 1, 1 into 0 is equal to 0. So when we add them together, we get 26. So 26 is the decimal equivalent of the given binary number. Next number is determine the decimal equivalent of this 10110011. So this ये हम लोग यहाँ से start करेंगे 2 to the power 0 से, तो 2 to the power 0 into 1, 2 to the power 1 into 1, 2 to the power 2 into 0, 2 to the power q into 0, 2 to the power 4 into 1, 2 to the power 5 into 1, 2 to the power 6 into 0, 2 to the power 7 into 1. When we solve them, we get 179. ये हमारा हो गया इसका decimal equivalent. Next है हमारा बाइनरी फ्रैक्शन टू डेसिमल फ्रैक्शन. बाइनरी फ्रैक्शन से डेसिमल फ्रैक्शन में चेंज करेंगे. द कन्वर्शन ऑफ बाइनरी फ्रैक्शन इज सिमिलर टू द डेसिमल नंबर. द ओनली डिफरेंस इज द नेगेटिव एक्सपोनेंट्स व्हिच आर यूज्ड टू डिनोट द नेगेटिव पावर्स ऑफ 2. हियर इंस्टेड ऑफ डेसिमल पॉइंट वी हैव टू ए बाइनरी पॉइंट. डेसिमल पॉइंट की जगह हम लोग इसको बाइनरी पॉइंट कहेंगे.
The exponents expression of each fractional placeholder are 2 to the power minus 1, 2 to the power minus 2 and this way. प्रॉब्लम से हम लोग समझेंगे कि कैसे यहाँ पे ये दिया हुआ है. सो वी हैव टू फाइंड आउट द डेसिमल इक्विवेलेंट ऑफ 0.01101. सो सबसे हम लोग ध्यान देखना है कि इधर का जो वैल्यू होगा बाइनरी पॉइंट की इधर, ये हमारा जैसे ऊपर में हम लोग सॉल्व किया 2 टू द पावर 0, 2 टू द पावर 1, इस वैल्यू से हमारा यहाँ इंक्रीज करेगा. और बाइनरी पॉइंट के इधर का जो वैल्यू होगा वो स्टार्ट होगा 2 टू द पावर माइनस 1, 2 टू द पावर माइनस 2 एंड 2 टू द पावर माइनस 3, इस तरह से हमारा वैल्यू बढ़ेगा. तो यही हम लोग यहाँ देख रहे हैं. जीरो के लिए तो हम लोग कुछ नहीं लिख सकते हैं, इस जीरो के लिए हम लोग 0 इंटू 2 टू द पावर माइनस 1 लिखेंगे. देन इस 1 के लिए लिखेंगे 1 इंटू 2 टू द पावर माइनस 2, ऐसे 2 के ऑर्डर्स में ये बढ़ गए. तो हो गया 1 टू द पावर माइनस 1 इज इक्वल टू 1 बाई 2, 2 द पावर माइनस 2 इज इक्वल टू 1 बाई 4, 2 द पावर माइनस 3 इज इक्वल टू 1 बाई 8, 2 द पावर माइनस 4 इज इक्वल टू 1 बाई 16 एंड 2 द पावर माइनस 5 इज इक्वल टू 1 बाई 32. सो वेन वन मल्टीप्लाइड टूगेदर वी गेट 0 प्लस 1 बाई 4 प्लस 1 बाई 8 प्लस 0 1 प्लस 32. अब इसको पॉइंट में हम लोग चेंज कर देते हैं. 1 बाई 4 का वैल्यू 0.25 होता है, 1 बाई 8 इज इक्वल टू 0.125, 0, 1 बाई 32 इज इक्वल टू 0.03125. व्हेन वी ऐड टुगेदर वी गेट 0.40625. दिस इज द डेसिमल इक्विवेलेंट ऑफ द गिवन बाइनरी फ्रैक्शन नंबर. नेक्स्ट नंबर इज 1101.1011. इधर तो हम लोग को बढ़ना है 2 टू द पावर 0 से लेकर 2 टू द पावर 1, 2, 3, 4 के लिए. और इधर में हम लोग को बढ़ना है 2 टू द पावर माइनस 1, 2 टू द पावर माइनस 2, 2 टू द पावर माइनस 3 से. इसके लिए हम लोगों ने यहाँ पे लिखा है इतना वैल्यूज को जो हमारे पॉइंट बाइनरी पॉइंट्स के इधर में है, ये हमारे यहाँ वैल्यूज है. और इसके लिए हम लोगों ने यहाँ पे लिखा है ये हमारे वैल्यूज है पॉइंट्स के बाद. हमेशा याद रखना पॉइंट के बाद में हम लोगों को यही वैल्यूज पुट करने हैं. 2 टू द पावर माइनस 1, माइनस 2, माइनस 3, माइनस 4, माइनस 5 वैल्यू पुट करके हम लोग उसे सॉल्व करेंगे. वैल्यू हमारा आएगा 29.71875. किसी भी तरह का प्रॉब्लम हो तो वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में सारे पीडीएफ अवेलेबल है, पीडीएफ डाउनलोड करके आप पीडीएफ से प्रॉब्लम्स को देख सकते हैं अच्छी तरह से वीडियो में अगर ये क्लियर ना हो. नाउ नेक्स्ट कन्वर्शन इज फिफ्थ कन्वर्शन, दैट इज डेसिमल टू ऑक्टल. ऑक्टल का जो हमारा बेस होता है वो होता है 8, ये हमें याद रखना है. टू कन्वर्ट डेसिमल नंबर इंटू इट्स ऑक्टल इक्विवेलेंट द सेम प्रोसीड्योर इज अडॉप्टेड एज द डेसिमल टू बाइनरी कन्वर्शन, बट द डेसिमल नंबर इज डिवाइडेड बाई 8. डेसिमल नंबर को हम लोग को 8 से डिवाइड करना है. सो 359 इज डिवाइडेड, सो हमें फाइंड करना है ऑक्टल इक्विवेलेंट ऑफ 359 डेसिमल नंबर. इसका ऑक्टल इक्विवेलेंट फाइंड करना है तो इसको 8 से डिवाइड करेंगे तो क्यूसेट इज 44. व्हेन 8 इज डिवाइडेड बाय 359 इज डिवाइडेड बाय 8, क्यूसेट इज 44, रिमाइंडर इज 7. नेक्स्ट 44 इज डिवाइडेड बाय 8, रिमाइंडर इज 4, क्यूसेट इज 5 एंड देन 8 इज डिवाइडेड बाय 5, देन वी हैव नो चॉइस सो वी हैव टू राइट डाउन इज 5, क्योंकि 8 5 को 8 से हम डिवाइड नहीं कर सकते. तो MSB से LSB की ओर लिखेंगे, नीचे से ऊपर की ओर, दैट इज बॉटम टू टॉप 5547. दिस इज द ऑक्टल इक्विवेलेंट ऑफ डेसिमल नंबर 359. नंबर 2 इज ऑक्टल इक्विवेलेंट ऑफ 432267. सो 8 से डिवाइड करेंगे तो क्वोशेंट हो जाएगा हमारा 432267 को, तो 54033, रिमाइंडर इज 3. देन दिस नंबर इज डिवाइडेड बाय 8, quotient will be 6754, remainder 1. 6754 is divided by 8, is 844 quotient, remainder is 2. 844 is divided by 8, remainder is 105, remainder is 4, quotient is 105. 105 is divided by 8, is 13 quotient, remainder is 1. 13 is divided by, so we get 5, remainder quotient is 0. So when written from bottom to top, 1514213. This is the octal equivalent of given decimal number 432267. तो इस तरह से हम लोग बहुत easily तरीके से सिर्फ methods हम लोग को याद रखना है से हम लोग convert कर सकते हैं. Next conversion is the conversion of decimal fraction to octal fraction. Decimal fraction से octal fraction में कैसे हम लोग convert करेंगे?
So in this conversion, following steps are used. Decimal fraction is multiplied by 8. If the whole number is generated, it is written, otherwise 0 is written. जैसे हम लोगों ने पहले किया था decimal fraction से binary fraction में, same process है. वहाँ पे 2 से multiply किया था, यहाँ से 8 से multiply कर रहे हैं. Above process is repeated until decimal fraction becomes 0. Finally, when no more multiplication can occur, remainders are written in the downward direction. ऊपर से नीचे गया है. हमेशा याद रखना है कि fractional part में हम लोग जब multiply करते हैं, हम लोग ऊपर से नीचे क्यों लिखते हैं, और जब हम लोग डिवाइड करते हैं नीचे से ऊपर क्यों लिखते हैं. यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना, नहीं तो फिर हमारा आंसर जो है वो गलत हो जाएगा. सो ऑक्टल इक्विवेलेंट फाइंड करना है हमको 0.3125 का. तो 0.3125 बेस 10 है, इसको हम लोग चेंज करना है. तो जस्ट मेथड हमारा कहता है 0.3125 इंटू 8 इज इक्वल टू 2.5, दैट इज 2. 2 को हम लोग यहाँ लिख लेंगे, 2 हमारा हुआ है. अब इसके फ्रैक्शनल पार्ट को हम लोग यहाँ लिखेंगे 0.5, 0.5 into 8 is equal to 4. यहाँ पे कोई है फ्रैक्शनल पार्ट नहीं है, सो 4. तो आंसर हमारा ऊपर से नीचे क्यों होगा, चूंकि पॉइंट है इसलिए इसका आंसर हो जाएगा 0.24, विच इज द ऑक्टल इक्विवेलेंट ऑफ दिस फ्रैक्शनल डेसिमल नंबर. नेक्स्ट हायर नंबर्स के लिए देखें 0.1325, इसको हम लोग चेंज करना है ऑक्टल इक्विवेलेंट में. 0.125 इज मल्टीप्लाई बाय 8, 1.10601 को हम यहाँ लिखेंगे. देन फिर इसको लेंगे 0.06028, 0.480, यहाँ पे कोई वैल्यू नहीं है इसलिए 0. देन 0.480 into 8, 3.840, 3 को हम लोग यहाँ प्लेस कर देंगे. देन फिर इस वैल्यू को लिखेंगे 0.48400 into 8, 6.7200, 6 को हम लोग यहाँ लिखेंगे. एंड देन इस वैल्यू को हम लोग यहाँ पे पुट कर रहे हैं 0.7220 into 8, 5.7600, 5 को फिर हम लोग यहाँ पुट करेंगे. एंड देन 0.76008, 6.0800, 6 को हम लोगों ने यहाँ प्लेस किया. देन जीरो फिर फ्रैक्शनल पार्ट को लिए 0.080 into 8, 0.6400 into, यहाँ 0 हम लोगों ने पुट किया. एंड देन 0.6400 को इन मल्टीप्लाइड बाई 8. तो ये प्रोसेस हमारा कंटिन्यू चलता जाएगा, कोई हमारा फाइनल रिजल्ट मिलने वाला है नहीं यहाँ पे. तो जितने वैल्यूज तक हम लोग फाइंड कर सके उसको हम लोग ऊपर से नीचे को लिखेंगे, क्योंकि इनफाइनाइट नॉन टर्मिनेटिंग सीरीज है. तो 0.103656050753401 ये हमारा अप्रोक्सीमेट इसका वैल्यू होगी. ये हो गया हमारा कन्वर्शन ऑक्टल इक्विवेलेंट. नेक्स्ट हम लोग देखते हैं ऑक्टल टू डेसिमल कन्वर्शन. ऑक्टल से डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करेंगे उल्टा. So in this conversion, each digit of the octal number is multiplied by its weighted position and each of the weighted values added together to get the decimal number. जैसे हम लोगों ने binary में 2 to the power 0, 2 to the power 1, 2 to the power 3 के powers में हम लोगों ने multiply किया था, वैसे यहाँ पर भी हम लोगों करना है. लेकिन यहाँ 2 ना होके 8 to the power 0, 8 to the power 1, 8 to the power 2 के form में इसको हम लोग यहाँ पे change करना है. So 4, 5, 6 इसके लिए हम लोग लिखेंगे यहाँ पे 6 into 8 to the power 0. Then 5 into 8 to the power 1 and then 4 into 8 to the power 2. So we get 4 into 64, 5 into 8, 6 into 1. 256 plus 40 plus 6 is equal to 302. This is the octal, decimal equivalent of this octal number. Now another number is higher number 2, 127662. तो इसको जब हम लोग कन्वर्ट करेंगे तो 2 को से स्टार्ट करेंगे हम लोग, फिर 6 के लिए, फिर अगेन 6 के लिए यहाँ पे, फिर 7 के लिए, 2 के लिए एंड देन 1 के लिए. सॉल्व किया हम लोगों ने, ऐड करने पे हमारा वैल्यू आया 44972. ये डेसिमल इक्विवेलेंट है इस ऑक्टल नंबर. नेक्स्ट है ऑक्टल फ्रैक्शन टू डेसिमल फ्रैक्शन. In this conversion, following steps are involved. Weighted value of each bit of the octal fractional number is written. Weighted position is multiplied with the repeated bit of the octal fractional number and all the weighted values are added together to get the decimal number. Example से clear हूँ कि फिर हमारा point से पहले का जो value होगा वो same to same earlier method से होगा, लेकिन point के बाद का जो value होगा उसमें 8 to the power minus 1, 8 to the power 4. तो ये हमारा दो part में divide हो गया 237. So 237 देखिए हमारा यहाँ पे इस तरह से यहाँ पे सॉल्व किया हुआ है. एंड नेक्स्ट बाकी के लिए हम लोग 8 टू द पावर माइनस 1, 8 टू द पावर माइनस 2 से सॉल्व. सो 2 इंटू 8 टू द पावर 2, 64 इंटू 2, 8 इंटू 3,
7 into 8 to the power 1 is equal to 1, that is 7 into 1. 0 into 8 to the power 1, that is 1 by 8. 4 into 8 to the power minus 2, that is 4 into 1 by 64. So we get 128, 24, 7, 0, 0.0625, that is 159.0625. This is the decimal equivalent, fractional decimal equivalent of given octal number. For higher numbers, second example, hum log dekhen. 6732.032, इसको हम लोगों को चेंज करना है डेसिमल. सो नेक्स्ट, ये भी हमारे दो पार्ट में डिवाइडेड है, पॉइंट से पहले का और पॉइंट के बाद का. सो पॉइंट से पहले का हमारा यहाँ पे है 32, यहाँ पे, और पॉइंट के बाद 032 का यहाँ. तो ये हमारा उन्होंने यहाँ पे चेंज कर दिया यहाँ पे, और इसका यहाँ पे हमारा चेंज किया. सारे वैल्यूज को कैलकुलेट हम लोगों ने किया. कैलकुलेट करने के बाद जो वैल्यू है हमारे यहाँ पे 354607, ये हमारे इक्विवेलेंट. नेक्स्ट, आगे के वीडियोस में हम लोग और कन्वर्शन देखेंगे. टोटल हमारे यहाँ पे ऑलमोस्ट 20s के आसपास कन्वर्शन है, इंटर कन्वर्शन जिसको हम लोग कह सकते हैं. अभी तक हम लोगों ने 8 कन्वर्शन देखा, टोटल 8 कन्वर्शन है. इसको रिवाइज किया जाए. रिवाइज करने के बाद PDF से भी आप लोग देख सकते हैं कि कैसे यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्व किए हुए हैं. एंड देन आगे के वीडियोज में हम लोग और भी कन्वर्शन के बारे में देखेंगे.